अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, अभी हम इनको देने लगे हैं शॉवर कि मैंने इनको बाहर निकाला है तो ये लोग डरे हुए थे। मेरा मकसद यही है कि ये जो है फ्रेश रहें, हेल्दी रहें। बाकी अभी ब्रीडिंग का कोई वो मैंने शुरू नहीं किया क्योंकि ये भी खुद पट्टे हैं, थोड़े से बड़े हो जाएं तो फिर देखेंगे। इस साल में एक दफ़ा ही ब्रीड लूँगा अगर ली भी तो। नहीं तो अभी मेरा सिर्फ यही टारगेट है कि ये जो हैं हेल्दी हो जाए। हेल्दी होंगे तो खूबसूरत कलर भी निकलेंगे, अच्छे से फ्रेश रहेंगे। 3 फीट का ये केज है, 1.5 बाई 3 का। तो इसमें यह है कि इनकी फ़्लाइट भी अच्छी होती है, आराम से उड़ सकते हैं। और यह है कि ये मैं 10 पीस लेकर आया था अल्हम्दुलिल्लाह।